वह हंसी। जब मैं टूटा और उसने मेरे भीतर की दरारों को ध्यान से देखा, उसकी हंसी हल्की नहीं थी। उसमें भरोसे के टूटने की ठंडी आवाज छिपी थी। मैं कुछ बोला नहीं, क्योंकि शब्द उस पल बहुत कमजोर लग रहे थे। उसने समझा, मेरी चुप्पी मेरी हार है, और वही उसकी सबसे बड़ी भूल बनी। मैं शांत रहा, क्योंकि भीतर कुछ और ही आकार ले रहा था। हर हंसी के साथ मेरे अंदर का भ्रम धीरे धीरे खत्म होता गया। उसे लगा दर्द दिखेगा, पर दर्द ने खामोशी पहन ली। वह मजा ले रही थी, क्योंकि उसे लगा नियंत्रण अब पूरी तरह उसका है। मैं टूटा जरूर था, लेकिन बिखरा नहीं। यही फर्क उसने कभी नहीं समझा। उसकी हंसी में सम्मान नहीं था, बस खुद को सही ठहराने की कोशिश थी। मैंने प्रतिक्रिया नहीं दी, क्योंकि मुझे समय की दिशा साफ दिख रही थी। वह मेरी हालत पर हंसी, और मैंने उसकी सोच पर ध्यान दिया। उस पल मुझे साफ समझ आया कि भरोसा अब केवल शब्द रह गया। उसने मेरी कमजोरी को कहानी बना लिया और खुद को नायक समझा। मैं शांत रहा, क्योंकि शोर कभी गहरे घाव नहीं भरता। उसकी हंसी मेरे लिए अंत नहीं, बल्कि शुरुआत बन चुकी थी। उसने सोचा मैं टूटकर चुप हो गया हूं, पर सच्चाई अलग थी। मैं चुप इसलिए था, क्योंकि सब कुछ साफ हो चुका था। उसकी हंसी में इंसानियत कम और जीत का नशा ज्यादा था। मैंने खुद को संभाला, क्योंकि गिरने से ज्यादा जरूरी उठने का तरीका होता। वह बार बार उसी पल को याद करके खुद को सही साबित करती रही। मैं आगे बढ़ता रहा, और वह वहीं अटकी रह गई। उसकी हंसी अब मेरे लिए किसी आवाज जैसी नहीं लगती थी। मैं शांत रहा, क्योंकि भीतर कोई सवाल बाकी नहीं बचा था। उसने मजाक उड़ाया, और मैंने दूरी बना ली। दूरी ने मुझे बचाया और उसे धीरे धीरे अकेला किया। उसकी हंसी के पीछे डर छुपा था, जिसे वह खुद नहीं देख पाई। मैं टूटा था, पर पूरी तरह नहीं। यही बात उसे परेशान करने लगी। वह सोचती रही कि सब खत्म हो गया है। मुझे पता था असली असर बाद में दिखता है। उसकी हंसी अब दूसरों के सामने भी खोखली लगने लगी। मैंने किसी को कुछ नहीं बताया, क्योंकि समय खुद बोलने वाला था। वह हर बार उसी घटना को दोहराकर खुद को मजबूत दिखाती रही। मैं शांत रहा, और वही शांति मेरी ढाल बन गई। उसकी हंसी अब सवालों में बदलने लगी। उसे समझ नहीं आया कि मैं क्यों बदल नहीं रहा। मैं बदल नहीं रहा था, क्योंकि मैं समझ चुका था। उसकी हंसी ने मुझे उससे पूरी तरह अलग कर दिया। मैंने खुद को बचाने के लिए भावनाओं को पीछे रखा। वह मेरी हालत को हल्के में लेती रही। समय ने उसके आत्मविश्वास में दरार डालनी शुरू कर दी। मैं चुप था, पर भीतर पूरी तस्वीर साफ थी। उसकी हंसी अब मजबूरी जैसी लगने लगी। मैंने किसी बदले की योजना नहीं बनाई। मैं बस इंतजार कर रहा था। उसे लगा मेरी चुप्पी स्थायी है। वह नहीं समझ पाई कि शांति भी एक निर्णय होती है। उसकी हंसी अब उसके साथ नहीं दे रही थी। मैं शांत रहा, क्योंकि मुझे खुद से कुछ साबित नहीं करना था। उसने मेरी चुप्पी को अपनी जीत समझ लिया। जीत का वह भ्रम ज्यादा देर टिक नहीं पाया। उसकी हंसी अब खाली कमरों में गूंजने लगी। मैंने खुद को मजबूत करने पर ध्यान दिया। वह दूसरों से वही कहानी बार बार दोहराती रही। कहानी बदलती रही, पर असर खत्म हो गया। मेरी शांति अब उसे असहज करने लगी। वह समझ गई थी कुछ गलत हो रहा है। मैं टूटकर भी स्थिर रहा। यही मेरी ताकत थी। उसकी हंसी अब सवाल बनकर लौट रही थी। मैंने किसी से सहानुभूति नहीं मांगी। समय ने खुद उसका संतुलन बिगाड़ दिया। वह अब मेरी तरफ देखकर हंस नहीं पाती थी। मेरी चुप्पी ने उसकी आवाज को छोटा कर दिया। उसने सोचा था मैं कभी संभल नहीं पाऊंगा। मैं संभल गया। बिना किसी दिखावे के उसकी हंसी अब खुद को समझाने की कोशिश थी। मैं शांत रहा, क्योंकि सब कुछ तय हो चुका था। वह अब अपने फैसलों से भाग नहीं पा रही थी। मेरी खामोशी अब साफ संदेश दे रही थी। उसने पहली बार खुद को अकेला महसूस किया। मैं वहीं था, पर पूरी तरह अलग। उसकी हंसी अब किसी और को चुभने लगी। मैंने कुछ छीना नहीं, फिर भी बहुत कुछ बदल गया। वह समझ नहीं पाई कि कब बाजी पलट गई। मेरी शांति ने उसे भीतर तक हिला दिया। उसने मुझे कमजोर समझकर खुद को धोखा दिया। मैं टूटा जरूर था, पर खत्म नहीं हुआ। उसकी हंसी अब थकान में बदल चुकी थी। समय ने सब कुछ बराबर कर दिया। मैंने किसी को दोष नहीं दिया। वह खुद से सवाल करने लगी। मेरी खामोशी अब जवाब बन चुकी थी। उसने देर से समझा, पर समझा जरूर। मैं शांत रहा, क्योंकि अब कुछ साबित करना बाकी नहीं था। उसकी हंसी अब सिर्फ याद बनकर रह गई। मैंने खुद को खोया नहीं। यही सबसे बड़ा फर्क था। वह अब पीछे देखने लगी। मैं आगे बढ़ चुका था। उसकी हंसी और मेरा टूटना अब एक पुरानी कहानी थी। मैं शांत रहा, और वही शांति अंत तक कायम रही। अगर आप कर्म के असर को गहराई से समझना चाहते हैं, तो चैनल सब्सक्राइब रखें, लाइक करें और कमेंट में अपनी सोच लिखें।